भाई साहब, दोनों भाई एक खूंखार कुत्ता खरीद कर लाते हैं। मेरा नाम है इबू हटेला। क्योंकि इस बिल्ले ने इनका जीना हराम कर रखा है। कुत्ता कमर तोड़ एक्सरसाइज करता और अपने डोले शोले दिखाता है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? जिसे देखकर चूहा फुल जोश में आता है और बिल्ला को धमकी दे डालता है। ये छोटू स्कूल जा रहा है क्या? नहीं, तुम्हारी अम्मा का चुम्मा लेने जा रहा हूँ। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? बिल्ला चूहा का पीछा करता है। तभी कुत्ते को देखकर लेकिन कुत्ता भी बिल्ला को देखकर दुम दबाकर भागता है और छुप जाता है, जिसे देखकर बिल्ला बिल्ला जाकर कुत्ते को डराता है। ये देखकर चूहे अपना बोरिया बिस्तर बांधते और जाने लगते हैं। तभी वहाँ डरपोक कुत्ते का भाई आता है और बिल्ले की बैंड बजा देता है।